नमस्कार। आज एक ऐतिहासिक दिन। आज दशपल्ला रेलवे स्टेशन शुभ उद्घाटन हो गला। आठी सका देखो कौन सब आरेंजमेंट कराइला, मंचर लोक बसापी केमती सब आरेंजमेंट होता, स्टेज आपर यहाँ हूँ देखु इनॉग्रेशन स्टोनटा जोटा मंत्री आसी पर उन्मोचन कले। एठी देखो क्लॉक, एठी टिकेट काउंटर, दशपल्लार स्टेशन कोड हूँ DSPL। एटा बे NTS ऐप रे लाइव हो गलानी, देखिपारे। एटा स्टेशन मास्टर रूम। आज RPF पूरा छाउनी करी रखला, पूरा हाई सिक्योरिटी थिला। आज देखो स्टेशन सेड रे दशपल्ला लिखाई जाइए। मेमो ट्रेन को केमती सजाई पूरा सुंदर भाव में देखु। आठी सांस्कृतिक कार्यक्रम केमती करुँच दशपल्लार लोक मैंने। ये जो आमर महावीर मंदिर अच्छी, महावीर मंदिर सब आसते। आसन देखिए ट्रेन भीतरटा। यहाँ हूँ ट्रेन इंटीरियर। भितर CCTV कैमेरा अच्छी, पैसेंजर इनफॉर्मेशन सिस्टम अच्छी। ये मंत्री जो आसिक पहुँचले स्पेशल सैलून रे देखो कि भीड़। आज प्रबल भीड़। आज सब पार्टी कर्मी मैंने भी आसते, BJD BJP वाला समस्ते आसते। बहुत भीड़ थिला। आज देखो तो सब स्टील फोटो गुड़ा। दशपल्ला रेलवे स्टेशन बहुत सुंदर देखा जाउची। एक दी बाड़ू पूरा पहाड़ मझिरे अवस्थित। एठी श्री अश्विनी वैष्णव को फूल गुच्छा देकी स्वागत जनागला। एठी से वक्तव्य रखिले। आठी ग्रीन फ्लैग देखे कि स्पेशल को आज प्रथम थर पर एमती है जे इनॉग्रेशन हो कहीं कमर्शियल रन आज ही स्टार्ट हो गला। देखो प्रथम दिन ही ट्रेन रे लोक यात्रा कले। धन्यवाद।